मैं आपके हाथ से नहीं खाऊंगा आज। क्यों? आज मैम नहीं लग रही है, मैम के हाथ से खाएंगे। हाय हाय, वेलकम, कैसे हैं आप? गोपाल भाई सबसे पहले किसको खिलाओगे आज? हाय हाय, वेलकम, कैसे हैं आप? बढ़िया। टी शर्ट तो दिखाओ अपनी, टी शर्ट कैसी लग रही है? कैसी लग रही है वो बताओ। बनाया ना आपने डिजाइन, दिख नहीं रहा अभी। दिख रहा है क्या? ये बहुत बढ़िया है। क्या बात है। किसको खिलाओगे सबसे पहले? अच्छा पीछे भी लिखा हुआ है। आप ही खा लो। नहीं यार, मेरा आज थोड़ा गला वो रखा है। अभी मैं गला ठीक कर दूंगा, जान आ जाएगी। और अब से मैम भी होंगी स्टॉल पे आपके। मैम का नाम क्या है? सपना। सपना मैम। यस, तो आप इनको कैसे मिले, मतलब कैसे जानते हो इनको? फ्रेंड है मेरी। अच्छा फ्रेंड है आपके, तो अब अकेला काम नहीं करना पड़ेगा है? राइट। सही है। क्या है, मैं आपके हाथ से नहीं खाऊंगा आज। क्यों? आज मैम नहीं लग रही है, मैम के हाथ से खाएंगे। बिल्कुल मैम आएगी। ये ले लो सर। मैम खिला दोगे मेरे को? खाओगे आप? जी बिल्कुल। गला भी आपका तो खिलाओगे। क्या कह रहे हो? आप आपका गला। गला? हाँ। आप खिलाओगे तो ठीक हो जाएगा पक्का। ठीक है, चलो खाओ। आ जाओ फिर। मैम आएंगी, मैं मसाला। सो गाइस अभी क्या करने वाले हैं ना, एक खाएंगे भाई के हाथ से और एक खाएंगे मैम के हाथ से। ठीक है, कौन सा बेटर होगा वो बताते हैं आपको। सो गाइस आ गया, मैम खिलाओ आप। गोपाल भाई आप भी खिलाओ एक। मीठा नहीं डाला आपने? नहीं, आप ठीक हो। तीखा खिला रही है मैम, देखो गला ऑलरेडी मेरे लगा पड़ा है। और तीखा हो जाएगा। ठीक हो जाएगा। पक्का? हाँ, पर एक से नहीं 2-3 से। चटपटा लग रहा है गाइस। टेस्ट कैसा लगा? टेस्ट अभी कंपेयर होगा ना, भाई खिलाएंगे ओके। फिर पता लगेगा किसका बेटर है। ये आ गया गोपाल भाई के हाथ से। कौन सा बढ़िया लगा? गाइस मैम वाला बेटर है। ऐसा क्यों? मैम वाला बैटर क्यों लग रहा है? उसमें मीठा नहीं था ना, वो ज़्यादा बढ़िया लग रहा अच्छा, पहले तो तूने मीठा ही बोला था आई थिंक। है। मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला है। कैसे लग रहे हैं गोलगप्पे? बहुत अच्छे लग रहे हैं। बढ़िया है। नहीं ऐसा नहीं है एक्चुअली। एजुकेशन का मतलब होता है कि आप अर्न कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, किस वे में अर्न कर रहे हो। अगर डिग्निटी के साथ में आप अर्न कर रहे हैं तो दैट इज़ गुड। कि अगर ग्रेजुएशन भी कर रखी है तो इट्स ओके। और आजकल एजुकेट होके फिर आप अगर काम कर रहे हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहीं आप पढ़े लिखे हो ये बात नहीं, इन्होंने नाम जो लिखा हुआ है ग्रेजुएट, नहीं ऐसे ऑफेंड होने वाली कोई बात नहीं लगती मेरे को। कोई दिक्कत नहीं है। नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस आप देख सकते हो ये लोग आगे जाके आईएएस बनने जा रहे हैं, मतलब उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। तो इन लोगों का ये मानना है, तो इतने पढ़े लिखे लोग इस बारे में ऑफेंड नहीं हो रहे, उन्हें ठीक लग रहा है। तो आप बताओ आपको कैसा लगता है? शाल का पेड़ी बोलते हैं इस पत्ते का ना, खाते थे इसमें, खाने का अलग ही मज़ा है। भाई ने स्टार्ट किया यूट्यूब चैनल अपना, और पहले से ग्रोथ है बहुत इसकी। मतलब पहले कैमरे पे बोलता नहीं था उतना, लेकिन अब सही काम कर रहा है पहले से। अब मैं इसकी वीडियोस देख रहा हूँ, मैं भी सपोर्ट करता हूँ इस भाई को। बाकी अभी गोलगप्पे ट्राई करते हैं। और इंस्पिरेशन अंकित के थ्रू ही आई है, ऑफिस के फ्रेंड से जब से मिली है तब से फॉलो इसी को करता हूँ। बाकी कोई इंस्पिरेशन नहीं है, रियल बात बता रहा हूँ। जो सोचते हैं कि यूट्यूबर्स काफ़ी जो ऑलरेडी फेमस है और या ऑलरेडी जो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल पे हैं तो उन्हें फॉलो करते हैं, बट ऐसा नहीं है। मैं अपने भाई को फॉलो करता हूँ, लेट्स फ्लाई विद अंकित। चैनल सब्सक्राइब करो और फॉलो करो। अब गोलगप्पे खिला चला, अब गोलगप्पे खाते आओ, चटपटा एकदम। तो ये भाई भी अपने यूट्यूबर है। भाई चैनल का नेम? हाँ तो भाई मेरे चैनल का नाम बेरोजगार इंजीनियर ब्लॉग। तो ये आपने ये क्यों सोचा बेरोजगार इंजीनियर?